ऐसे बहुत पास है हमारे। ओ पक्के भी हिलने लगे सारे, पक्के भी दिख रहे हैं। ये देखो भाई, डर नहीं लग रहा तुम्हें? हम आ चुके स्कूल से। रस्सी अभी सारे बैठ के खा रहे हैं खाना, और पापा भी बैठ के खा रहे हैं खाना, सारी फैमिली बैठ के खाना खा रही है। अभी हमने एक्सरसाइज भी कर लिया, अभी हमने सोजोशी का ब्लॉग भी देखा, अभी हमने पढ़ाई भी कर लिया। तो अभी उसके लिए चाहिए हमको उसके लिए चाहिए हमको सेल्फी स्टिक हमारी आ गया। चलो आपको दिखाते हैं सोजोशी का ब्लॉग। अभी हम जा रहे हैं अपने भाई को ट्यूशन से लेने। ये देखो हमारा जुगाड़। तो हम जा रहे हैं अपने भाई को लेने, तो चलो चलते हैं। बड़ी सोहनी लग रही है। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं, मौसम तो देखो सुहाना है, और उनको लेने चलो। ओ यार फोन की फ्लैश अच्छी है, क्या मजा। गाइस हेलो, देखो आप लोग मेरे से भी आज तरुण भैया जल्दी से व्लॉग बनाओ। ये तो हमारी शौक है। उधर तो दिखाओ, उधर देखो ना। तो गाइस यहाँ बहुत अंधेरा है, और साथ में यहाँ और ये देखो यहाँ पर है हमने ले लिया मेरे भाई को, ये है उसकी ट्यूशन। तो हम जा रहे हैं फिर से घर को, सबको पीछे छोड़ के हम जा रहे हैं। फिर से देख पाएंगे वो अंधेरे में कैसे आएंगे। अभी पहुंच चुके हैं हम घर पे। जब हम घर पे हैं, अभी हम अपनी गैलरी से करेंगे अपनी ब्लॉग एडिटिंग। हमारा पिछले साल का फैन, ये देखो, और ये हमने पिछले साल लिया था। अभी इसकी बैटरी पूरी 0 थी, इसको हम चार्ज कर रहे हैं ताकि हमें बात दिखे। तो चले हुए हैं अभी तो बहुत पास है हमारे।